अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद दोस्तों। ये हमारा एक इंजन है, मुझे बोला था लास्ट टाइम इसका कुछ पार्ट नहीं मिला। अभी हम इसे रिप्लेस करेंगे, इसे तरह करेंगे, क्लोज इंजन को फिट करेंगे, तो इसे भेज के एक न्यू इंजन मंगवाएंगे, रिप्लेस करेंगे। तो वो भी आपको दिखाते हैं, इसे क्लोज करते सारे को दोबारा जैसे खोला था लास्ट में।
दोस्तों हमारा ये हाफ इंजन हो गया कंप्लीट। तो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट पार्ट में इसको फुल कंप्लीट करके दिखाएंगे। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।